नंबर 1, ठंड में बार बार खांसी हो रही हो तो शरीर की इम्यूनिटी कमजोर हो सकती है। विटामिन सी से भरपूर आंवला, संतरा और नींबू जरूर लें। नंबर 2, ठंड में जोड़ों का दर्द बढ़ जाए तो विटामिन डी की कमी या हड्डियों की कमजोरी हो सकती है। रोज 10 से 15 मिनट धूप लें और अंडा जैसे पोषक आहार शामिल करें। नंबर 3, ठंड में होंठ बार बार फटकते हैं तो शरीर में विटामिन बी कॉम्प्लेक्स या पानी की कमी हो सकती है। रोज केला, हरी सब्जियां खाएं और पर्याप्त पानी पिएं। नंबर 4, ठंड में हाथ पैर सुन्न रहते हैं तो आयरन या विटामिन B12 की कमी हो सकती है। रोज गुड़, पालक और पोषक आहार शामिल करें।